हेलो फ्रेंड्स, ये मेरे पास रियलमी का फ़ोन है। ये चार्जिंग लगाते हैं, ये लगता नहीं है। चार्जिंग बिल्कुल लूज़ है और चार्जिंग इस पे लगता नहीं है। बिल्कुल लग भी जाता है तो बिल्कुल ज़रा सा लग के निकल जाता है, हल्का सा, बहुत लाइट लगता है। तो ये रिपेयर करके दिखाता हूँ मैं। आप चाहे तो जैक चेंज कर सकते हैं, मगर ये रिपेयर करके भी सॉल्व हो सकता है। अगर आप सेट ओपन नहीं करना जानते हैं तो बिना ओपन किए भी आप इसे रिपेयर कर सकते हैं। बस ध्यान से इसे जैक के अंदर इसे सफाई करनी होगी, क्लीनिंग करनी होगी। तो ये मैं क्लीनिंग करके दिखाता हूँ आपको। ये देख सकते हैं, इसके अंदर ये कस्टमर का आया है सेट। इसके अंदर कितनी डस्ट भरी हुई है, ये देख सकते हैं। ये देख सकते हैं कितनी डस्ट है। ये देख सकते हैं डस्ट निकल रही है। ये कस्टमर का जो वर्क होता है वो चीज़ उसके अंदर चली जाती है, तो ये चार्जिंग लगने में प्रॉब्लम करती है। लास्ट टाइम ब्रश से साफ़ करने से इस साइड अभी डस्ट रह गई है इसमें, ये देख पा रहे हैं। बिल्कुल क्लीन हो गया जाके अब। ये पूरा लग रहा है, अब ये निकल भी नहीं रहा। और ये चार्जिंग हो गई है स्टार्ट। ये चार्जिंग देख सकते हैं अभी कर रहा है। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग।